फ्रेंड्स समस्त को नमस्कार एवं मो चैनल को समस्त को पुणी थर स्वागत करुच्ची। आपण मैंने जानी एबे जुलाई मास चलती तो जुलाई मसरे वर्षा पाग तो वर्षा पाग तो किछटा अलगा खायापी इच्छा हुए सब बेले तो वर्षा पाग तो मुझे बुलेवा देखली आपण मानू तो जोटा घरे अधे टाइम बना हुए जो खाइबाटा तो सही खाइबाटा मुझे आज आपण मानू बनईकी देखी। तो चलतु घरे तो प्रिपेरेसन चलती चलतु प्रिपेरेसन टी देखा केमी कौन चलती प्रिपेरेसन तापर जा कहि कौन बना हो नॉर्मल जिनस घरे अधे टाइम आपण मैंने भी खाती तो ताकू टिके तादर अलग किसी जिनस मिसई टी हम तो चलतु देखा लेट्स गो। प्रथम आलू को चुन चुन कर काटिदवा तापर ताको सिझेदवा सिझे सारापर तापर लुण जीरा आ जो घरे जो बना हुए आंबर आचार तार ग्रेवी आउ टिके चाट मसला तादर पकईकी गोलेदवा सोरिष तेल पकईदवा गोटा कढ़ारे तादर किसी भूसंग पत्र पकईदवा तापर स्वाद अनुसार जीरा लुण आउ चाट मसला पकई ताको किसी समय पर्यंत रखा जपर टिके हार्ड टाइप रही से पर्यंत रखा। लंका एत राग ना चलो बट ताको पूरा चुन चुन कर काटिबा पियाज को पूरा चुन चुन कर काटिबा जपर कटाई ताठर भी आउरी पतला हेले चलो। आम किसी राग मिक्सचर नहींचे नॉर्मल राग बेसी राग ना बट ब्रांड थिबा दरकार यहाँ जगन्नाथ ब्रांडर ताठर भल ब्रांडर हेले भी चलो। यहाँ हूँ नड़िया ताको चुन चुन कर कटा जाइए तो सबुठ भल हम नड़िया जोटा मीठा नड़िया से गुड़ाक ए पकड़े आउरी तार टेस्ट आउरी बढ़े। आपण मैंने एबे भी कन्फ्यूज थे तो जिनसटा कौन तो आ गोटे वीडियो देखईदे आपन को आप जापर आग वीडियो जापर कि जिनसटा कौन तो चलन देखिए कौन आम बन ट्राए करुचु चलन देखिए हूँ मुड़ी तो आपण मैंने जानी देथिबे देखिकी तो आम कौन बनइबू एबे तो यहाँ तो प्राय वर्षा दिन बेसी खाया लोक पसंद करती तार रास्ता कड़े बहुत जगार मिले तो यहाँ आमर झाल मुड़ी जोटा कि सबू फ्लेवर आधे भर्ती होती थाए खट्टा मीठा राग सबूर फ्लेवर आधे भर्ती होती थाए। तो चलतु डेरी कहीं करिया आरंभ करनवा आमर रेसिपी। चलतु एबे आरंभ करिया आमर टेस्टी रेसिपी जोटा कि झाल मुड़ी। तो एबे मुड़ी को गोटे पात्र रे सब ढाली दबा तापर कटा होइतिबा नड़िया को तादर पकई दबा तापर मिक्सर जोटा कि भल ब्रांड रही दरकार तो तापर से जो आमर थिबो आलू तापर पियाज तापर आमर जो छोट छोट पीस रे कटा होइतिबो कंचा लंका तापर आमर पत्र पत्र पकेवा समस्त बाड़ी पत्र हुए तो आउ थरे मध्य कही दउची भृषंग पत्र एटा कह जाए। तो तापर देखंतु केमती देखागला पूरा टेस्टी टेस्टी
तापर ताको पूरा भल से गोले दवा मिक्स कर नवा। एबे भी सरीनी आम रेसिपी आउ गोटे जिनस अच्छे जोटा कि टेस्ट पाई यूज करा जाए। तो ताको आगे भल से आम गोले दवा। तो गोले सारिला परे जोटा कि तेल सोरिष तेल को किसी सोरिष तो बेसी नाई ये गोटे स्पून हो तो गोटे स्पून पकई दवा। तापर ताको भल से गोले दवा जमी तेल सबू जगार मिक्स ही लगी। तो आपण मैंने भी घरे कर खातु आम तो रेडी हो गला पूरा एंड समस्त को भी खुआतु। आपण मैंने ये जापे तो आम झाल मुड़ी करूँ तो चलते भी तो सब खाऊँ घरे तो पचारिया फास्ट पचारिया मम्मी को केमी लगुच केमी लगुच लाइक आउ सब्सक्राइब करूँ चैनल को लाइक आउ चैनल लाइक और सब्सक्राइब करूँगा। रेडी अब ये गोटे बड़ भाईटा गोटे बड़ भाई कौन बड़ भाई तो पचारिया केमिति लागिला आज रेसिपी। बहुत बढ़िया लगला आपण मैंने भी घरे ट्राए करूँ। कंकड़ा आउपटे जड़े अच्छी कुतुराटा आज झालमुड़ीटा बढ़िया लगी आपण मैंने भी घर कर खातु लाइक और सब्सक्राइब करूँ। ये तो जानी सब तो ये एवं जो वीडियो रे जो देखली माँ भाउज तो पचारिया केमी लगुच बहुत बढ़िया लगुच आपण मैंने घरे कर खातु सब ठीक है मम्मी कहते तो चलतु एबे टाइम खाइए तो आहरी आगू भल भल रेसिपी करके आपण मानक मु देखेबी। तो लेट्स टाटा बाय बाय चलतु आपण मो लाइक और सब्सक्राइब करूँ यहाँ पूरा माइंड पूरा सेटअप कर रखु समस्ते। हाँ टाटा बाय बाय सी यू।